हेलो, मैं डॉक्टर अन्नदा आप सभी को मेरा यूट्यूब चैनल में स्वागत करती हूँ। आज मैं समर सीज़न में होने वाले सर्दी जुकाम के बारे में बताने वाली हूँ और इसके रिलेटेड एक होम्योपैथी मेडिसिन के बारे में बताने वाली हूँ। जब भी हमारे बच्चे कभी बाहर समर के सीज़न में बाहर जाते हैं, कोल्ड ड्रिंक्स पी लेते हैं कि ठंडा पानी पी लेते हैं, तो उनका एकदम से गला बैठ जाता है, एकदम से सर्दी जुकाम पकड़ लेता है, नाक बंद हो जाता है, सर दर्द करना स्टार्ट हो जाता है। इस केस में हम एक ही मेडिसिन देते हैं, अक्यूनेट 30। ये मेडिसिन आप 2 बूंद दिन में 3 बार देने से सर्दी एकदम से ठीक हो जाता है। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।